अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हमज़ा और आप देख रहे हैं हमज़ा ऑटो टेक्नीशियन। है जो हमारे पास गाड़ी है निसान अल्टीमा 2009 मॉडल है। तो गाड़ी में जो मसला आ रहा है, गाड़ी का स्विच नहीं ऑन हो रहा। ये आप देख सकते हैं, गाड़ी का स्विच नहीं ऑन हो रहा और यहाँ पे जो चाबी का साइन आ जाता है मीटर के अंदर। चाबी भी स्विच के पास भी कर लो तब भी जो है गाड़ी का स्विच ऑन नहीं हो रहा। तो इसका जो मसला ज़्यादातर आता होता है इसके लॉक में आता है। जो स्टीयरिंग लॉक होता है उसके अंदर ही इसकी जो है सिक्योरिटी भी होती है। तो इसका स्टीयरिंग लॉक ख़राब हो गया, जिसकी वजह से जो है ना स्विच ऑन नहीं कर रही गाड़ी। तो इसको बाज़ दफ़ा तो इसके साथ जो है ना इसको ठोकर मार के भी जो है चल जाता है, लेकिन नहीं, ये नहीं चल रहा, ऑन ही नहीं हो रहा स्विच। तो इसका लॉक खोल लेते हैं। लॉक खोल के जो है ना इसकी आपको वोल्टेज भी चेक करा देता हूँ कि इसके लॉक में कितने जो है वोल्टेज करंट वगैरह क्या आ रहे हैं। तो इसका स्टीयरिंग लॉक जो है मैंने खोल ली है, ये आप देख सकते हैं। इस वक्त ये ग्रिप तो इसके साथ लगा हुआ है, ये लॉक नहीं है, इसको यहाँ से बाहर होना चाहिए था। इसके जो अंदर से ये जो लॉक है ये इसका अनलॉक पोजीशन पे है। यहाँ से स्विच जो है हमारा गाड़ी का लॉक पोजीशन पे शो करा रहा है कि गाड़ी का जो स्टीयरिंग है वो लॉक है, लेकिन स्टीयरिंग लॉक नहीं होता। अभी तो खोल दिया तब भी लॉक, तो पहले जब लगा हुआ था तो तब भी लॉक नहीं था। ये देख सकते हैं आप, अनलॉक पोजीशन पे है। जब तक ये बाहर नहीं आएगा, लॉक पोजीशन पे नहीं आएगा, तो जब इसको सिग्नल ही नहीं मिलेगा स्विच ऑन करने के लिए। तो इसको खोल लेते हैं, ज़रा देखते हैं कि क्या मसला है। तो लॉक को जो है मैंने खोल दिया है। तो ये थोड़ा सा ख़राब भी हो गया, इसका कोई और हल है भी नहीं खोलना है, इसका ख़राब होना ही था लाजमी, क्योंकि ये कोई भी खोलता नहीं है, चेंज ही होता है, बहुत पक्की फिटिंग होती है। तो कोई मसला नहीं है, हमारा मसला हल होना चाहिए। तो ये सर्किट भी जो है मैंने निकाल लिया है इसका बाहर। तो ये बटन जो आपको दो नज़र आ रहे हैं ये प्रेस होने चाहिए, तभी जो है गाड़ी स्विच ऑन करेगी और स्टार्ट होएगी। तो उसको मैं बाईपास करूँगा या इस गिरारी के साथ पक्का प्रेस करके रखूँगा ताकि बटन जो है प्रेस रहें और स्विच ऑन होए, गाड़ी स्टार्ट होए। तो चलता हूँ मैं बाहर, अभी आपको इसी तरह ग्रिप के साथ लगा के चेक करा देता हूँ। तो अब जो इसका मसला आ रहा था वो ये था कि जो गाड़ी का स्टीयरिंग था वो अनलॉक पोजीशन पे था। स्विच यहाँ से लॉक कर देते थे हम, लेकिन स्टीयरिंग लॉक नहीं होता था, जिसकी वजह से जो है ना स्विच तो लॉक हो गया था, यहाँ से अनलॉक था, यानी कि ये स्विच लॉक पोजीशन पे था और ये लॉक जो था अनलॉक पोजीशन पे था। तो सिग्नल जो है ना डिस्टर्ब थे, आउट हो गया था सारा जो है ना इसका कैन का सिस्टम। तो जब वहाँ से लॉक हुए, यहाँ से भी लॉक हो जाना चाहिए। तो जब लॉक होएगा तो ये दो बटन जो हैं इसके स्विच जो लगे हुए हैं ये प्रेस हो जाएंगे। ये प्रेस नहीं हुए थे, ये रिलीज़ थे। तो इन्हों को मैं भी हाथ के साथ प्रेस करके आपको स्विच ऑन करके चेक कराता हूँ। अभी स्विच जो है मैंने प्रेस की हुए, स्विच ऑन कर लेते हैं। आप देख सकते हैं स्विच गाड़ी का ऑन हो गया, गाड़ी स्टार्ट भी हो जाएगी। तो पहले जो मैं अब चलता हूँ इसका चल के इसके जो है बटन डायरेक्ट करने पड़ेंगे, क्योंकि ख़राब हो चुकी है, ये मोटर नहीं काम कर रही, जो लॉक अनलॉक नहीं कर रही। इसके साथ जो गिरारी लगी वो ऊपर नीचे होनी होती है, तो इसके ऊपर ये प्रेस रिलीज़ होते रहते हैं। तो इसको हम बाईपास कर देंगे, स्टीयरिंग वैसे भी लॉक नहीं हो रहा था। तो फिर जो है चेक कराते हैं आपको इसकी करंट अर्थ भी। तो वोल्टेज में इसके आपको चेक करा देता हूँ। इसकी जो पहले नंबर वाली पिन है ये हमारे 12 वोल्ट हैं। तो वोल्टेज आप देख सकते हैं मीटर पे 12 वोल्ट आ रहे हैं। और इसकी नीचे वाली लाइन में जो है 2 नंबर पिन जो है उसमें भी 12 वोल्ट करंट है, तो वो भी आपने चेक कर लेना है। 12 वोल्ट में आपको मीटर पे चेक भी करा देता हूँ, उसमें भी 12 वोल्ट ही आ रहे हैं 2 नंबर पिन में। तो ये आप देख सकते हैं 12 वोल्ट हैं। तो 12 वोल्ट है हमारे इस ग्रिप में, जो 2 पिनों में जो है 12 वोल्ट करंट आ रहा है और 2 जो हैं ग्राउंड आ रहे हैं। तो ये जो ब्लैक वायर हैं ग्राउंड की हैं और ये 12 वोल्ट और ये नीचे 12 वोल्ट की एक वायर है। तो आपने चेक जो है ना मीटर पे ही करना है, क्योंकि वोल्टेज तो 12 है, एम्पेयर कम है, इसलिए जो है ना टेस्टर पे जो है ना इसका बल्ब ऑन नहीं होएगा। तो इसलिए जो है हमने मीटर का यूज़ करना है, मीटर पे ही जो है ना आपको वोल्टेज शो होंगे।
तो मैं अभी इसके लॉक की फ़िटिंग कर लेता हूँ, तो आपको गाड़ी स्टार्ट करके चेक करा। तो लॉक को जो है मैंने फ़िट कर दिया है। ये 2 पेज थे हल्की के, बस ये लगा दिए हैं इसके साथ। और इसको जो है पक्का जो है ना अंदर की तरफ दबा के फ़िक्स कर दिया, ताकि वो बटन जो है इसके प्रेस रहें। तो बटन इसके भी प्रेस हैं, तो इसको स्विच को ग्रिप को लगा लेते हैं। लग गया, गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो गाड़ी जो है अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गई है। फॉल्ट जो था हमारा इस लॉक का ही था। अगर आपका बटन डायरेक्ट करके भी जो है ना नहीं स्टार्ट होता, तो फिर जो है ना इस कंडीशन में आपको लॉक चेंज करना पड़ता है, लॉक जो है ख़राब हो जाता है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।